हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जय राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। तो देखिए DSSSB दास ग्रेड 4 2/17 आपका पोस्ट कोड है। तो देखिए इसमें आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी। आपकी फाइनल की बात करें क्या रहेगी आपकी। आपका टाइपिंग का टेस्ट हुआ था अब 4 जनवरी तक आपकी टाइपिंग हुई थी। तो देखिए टाइपिंग का रिजल्ट आपका मार्च या अप्रैल में आ जाएगा। एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी फाइनल की, चलिए देखते हैं। तो देखिए आपकी ये टोटल वैकेंसी थी 842 आपकी टोटल वैकेंसी थी। जनरल की आपकी 131.71 रही थी कट ऑफ, ओबीसी की 113.41, एससी की 116.54, एसटी की 74.01, पीएच 101.66, पीएच वीएच की रही थी आपकी 61.88, पीएच एचएच की 61.31, एक्स सर्विसमैन की आपकी 70.14 ये आपकी कट ऑफ रही थी। एसपी 63.81 ये आपकी कट ऑफ रही थी। देखिए फाइनल कितनी रह सकती है आपकी एक्सपेक्टेड की बात करें। जनरल की पहले ओबीसी की बात करें, आपकी ओबीसी की 125 से 130 रहेगी आपकी फाइनल कट ऑफ की बात की जाए। देखिए अब जनरल की बात करें, जनरल की आपकी 140 से 145 कट ऑफ रहने वाली है। यदि आपके 140 प्लस है तो आप सेफ स्कोर मान के चलिए। ओबीसी यदि आपके 126-27 है तो आप सेफ हो। इसके बाद बात करें एससी की, एससी की भी आपकी 130 से 135 रहेगी। एसटी की बात करें, एसटी के बाद आपकी 90 के आसपास ही रहेगी कट ऑफ। तो देखिए ये कट ऑफ है, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगी आपकी 10 से 15 नंबर आपकी इंक्रीज रहेगी फाइनल में। तो देखिए 6 टाइम्स आपके कैंडिडेट्स बुलाए गए थे टाइपिंग के लिए। तो देखिए अब कितनी रहेगी एक्सपेक्टेड, यही रहेगी आपकी कट ऑफ। मार्च अप्रैल में आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। थैंक यू सो मच।